पाठ 1 दयालु शिकारी। સૌથી પહેલો વિકલ્પો આપેલા છે પહેલો પ્રશ્ન જંગલ મે શિકારીને એક હીરની કો દેખા શિકારી એક પેડ કે પીછે છુપ ગયા હીરની નિશાન કે સીધ મે આ ગઈ પશુ પક્ષી કે બચ્ચે કો શાવક કહેતે હૈ ડોક્ટર ને ઘા પર મરહમ લગાયા ચલેના પછી ખાલી જગ્યા શિકારી કે પાસ એક બંદૂક થી શિકારી શિકાર કરને કે લિયે જંગલ મે ગયા શિકારીને એક મોટી તાજી હિરની દેખી શિકારી કો બહુ પછતાવા ઇલાજ સે હિરની કોમ એના પછી વિધાનોને પૂર્ણ કરવાના છે શિકારી જંગલ મેં ગયા ક્યોકી ક આવશે ઉસે હિરણ કામાં ખાને કી ઈચ્છા હઈ થઈ હિરણ ઇધર ઉધર ભાગને લગે ક્યોકી બ આવશે વે ગોલી ચલને કી આવાજે ડર ગયે થે શિકારી કો પછતાવા उसने एक निर्दोष प्राणी को कष्ट पहुंचाया था चलो ना પછી प्रश्नों और जवाब शिकारी जंगल में क्यों गया था शिकारी जंगल में गया क्योंकि उसे हिरन का मांस खाने की इच्छा हुई थी हिरनी देखने में कैसी थी हिरनी देखने में मोटी ताजी है शिकारी की गोली हिरनी को कहां लगी थी शिकारी की गोली हिरनी की टांग में लगी थी क्या देखकर शिकारी को पछतावा हुआ हिरनी की आंखों में आंसू देखकर शिकार को पछतावा हुआ शिकारी हिरनी को कहाँ से कहाँ ले गया शिकारी हिरनी को पशुओं के अस्पताल में ले गया हिरनी को आराम कैसे मिला डॉक्टर के, के इलाज से हिरनी को आराम मिला शिकारी ने हिरनी के साथ कैसा व्यवहार किया क्यों शिकारी ने हिरनी के साथ दयापूर्ण व्यवहार किया क्योंकि उसकी दशा से वो दुखी था यदि शिकारी की जगह तुम होते तो क्या कर दे यदि शिकारी की जगह मैं होता तो मैं शिकार ही नहीं करता शिकारी ने हिरनी को कैसे बचाया शिकारी की गोली हिरनी की टांग में लगी थी हिरनी की आंखों में आंसू बह रहे थे उसे देखकर वो दुखी हो गया और तुरंत ही पशुओं के अस्पताल में ले गया डॉक्टर ने उसकी टांग में लगी गोली को निकाल दिया और घाव पर मरहम लगा दिया चलो इना पी बीजू बातूनी कछुआ कछुआ कहाँ रहता था तालाब में कछुआ बहुत बातूनी था हंसों ने दूसरे तालाब पर जाने का निश्चय किया हंसों ने लकड़ी का एक एक सिरा मुंह में पकड़ दिया हंसों ने कछुओं को बोलने से मना कर दिया चलना खाली जगह तालाब में एक कछुआ रहता था दो हंस कछुए के मित्र थे एक साल बरसात बहुत कम हुई हंस एक लकड़ी से ले आए लोग उन्हें देखने के लिए जमा हो गए पछी विधानों पूर्ण करवाना तालाब का पानी सूखने लगा क्योंकि बरसात बहुत कम हुई थी बीजू हंस एक लकड़ी ले आई क्योंकि वे उसी की सहायता से कछुए को दूसरे दु, तालाब पर ले जाने चाहते थे लोगों को देख कर कछुए से चुप न रहा गया पची प्रश्न का जवाब कछुए की क्या आदत थी कछुए की बहुत बोलने की आदत थी હંસોને કહા જાને કા નિશ્ચય ક્યા હંસોને દૂસરે તાલાબ પર જાને કા નિશ્ચય ક્યા કછુએને મુંસે લકડી કા કૌનસા ભાગ પકડા કછુએને મુંસે લકડી કા બીજ ભાગ પકડા કછુએ કું કુલને પર ક્યાં હો કછુએ કું કુલને પર લકડી છૂટ ગઈ ઓર વહ જમીન પર ગીર ગયા પછી છે બુદ્ધિમાન કૌવા જોઈએ એના વિકલ્પો कौवे को खूब प्यास लगी थी कौवे ने झोपड़ी के पास क्या देखा घड़ा कौवे ने घड़े में क्या डाले कंकड़ कौवा कैसा था बुद्धिमान चलना पक्षी खाली जगह कौआ खूब प्यासा था कौवे ने इधर उधर पानी की तलाश की घड़े में थोड़ा पानी था कौवे की चोंच पानी तक पहुंच नहीं सकती थी सही वाक्यांश चुनकर विधानों को पूर्ण कीजिए कौवे ने पानी की तलाश की क्योंकि उसे खूब प्यास लगी थी उठते उठते कौवा एक झोपड़ी के पास पहुंचा। कौवे की चोंच पानी तक पहुंच ही नहीं सकी क्योंकि घड़े में पानी बहुत ऊंचा, बहुत नीचे था कौवे ने घड़े में कंकड़ डाले क्योंकि उसे नीचे का पानी ऊपर लाना था चलो ना न पे प्रश्नों ना जवाब कौवे ने पानी की तलाश क्यों की कौे ने पानी की तलाश की क्योंकि उसे खूब प्यास लगी थी कौवा घड़े का पानी क्यों नहीं पी सका कौवा घड़े का पानी नहीं पी सका क्योंकि उसमें पानी बहुत तो तो नीचे था कौवे ने घड़े के आसपास क्या देखे कौवे ने घड़े के आसपास बहुत से कंकड़ देखे घड़े में कंकड़ डालने पर क्या हुआ घड़े में कंकड़ डालने पर नीचे का पानी घड़े के मुँह तक आ गया कौवे ने अपनी प्यास कैसे बुझाई कौवे ने युक्ति से काम लेकर अपनी प्यास बुझाई कौवे ने घड़े का पानी पीने के लिए क्या युक्ति की कौवा घड़े में एक एक कंकड़ डालने लगा और पानी ऊपर आ गया चलना पीछे कौवा और लोमडी चलो पेला विकल्प किसके मुंह में पानी आ गया लोमड़ी के पेड़ की डाल पर कौन बैठा था कौवा थी चालाक कौवा कैसा था समझदार अपनी झूठी बड़ाई सुनकर कौवा गुमराह नहीं हुआ चलो ना पीछे खाली जगह लोमड़ी ने पेड़ की डाल पर कौवे को देखा लोमड़ी ने कौवे से गाना सुनाने के लिए कहा कौआ लोमड़ी की चालाकी समझ गया फिर कौवे ने मजे से रोटी खा ली ना पी विधानों पूर्ण करो लोमड़ी ने कौवे का गाना सुनने की इच्छा प्रकट की क्योंकि वह उससे रोटी ले लेना चाहती थी कौवे ने रोटी अपने पंजे से पकड़ ली क्योंकि वह लोमड़ी की चालाकी समझ गया था लोमड़ी चलती बनी क्योंकि वह कौवे से रोटी न पा सकी चलेना पे प्रश्नों जवाब लोमड़ी ने कौवे को कहाँ देखा लोमड़ी ने कौवे को पेड़ की डाल पर बैठा हुआ देखा लोमड़ी ने किसे मीठा बताया लोमड़ी ने कौवे के गाने को मीठा बताया लोमड़ी क्या देखकर आश्चर्यचकित रह गई लोमड़ी कौवे के समझदारी देखकर आश्चर्यचकित रह गई कौवा और लोमड़ी कहानी से क्या सीख मिलती है हमें सीख मिलती है कि हमें समझदारी से काम लेना चाहिए निम्नलिखित प्रत्येक वर्ण से शुरू होने वाले पांच पांच शब्द बनाइए ट तो से टमाटर टगिया टहलना टमटम टक्साल ड से डग दग, डगमग डकार डमरू डब्बा म से मकड़ी मधुर मयूर मकर मक्षिका घ से घर घमंडी घन घड़ी घटना भ से भगत भजन भवन भवन दो बार हो गए तो मैं भरत यहाँ कर देते हैं भरत भलाई न नगर नमन नयन नन्ही और नम्र चलो एना पीछे विरुद्धार्थी शब्दों आपेला है दयालु तो निर्दयी तो दयालु नु वाक्य दयालु राम ने चिड़िया को बचाया निर्दयी शिकारी निर्दयी होते हैं। बहुत तुम बहुत थक गए हो थोड़ा मुझे थोड़ा पानी दो स्वस्थ आज मैं स्वस्थ हूँ अस्वस्थ कल मैं अस्वस्थ था खुश हम हमेशा वह हमेशा खुश रहता है नाखुश मैंने उसे कभी नाखुश नहीं देखा जन्म रोज कई बच्चों का जन्म होता है रोज कई लोगों का मरण होता है बुराई और भलाई मैं बुराई का साथ नहीं देता मैंने आपके साथ हमेशा भलाई की है दिए गए वाक्यों में संज्ञा शब्द रेखांकित कीजिए ऐटे की लिट्टी दौरवानी से पूजन परीक्षा बीजावा अंबाजी त्रीजा मां गुलाब और फूल ચોથામાં હિમાલય ઓર ચઢાઈ પાંચમામાં બિલ્લી અને દૂધ અને છઠ્ઠામાં રામ અને શ્યામ અહીં તમારું પહેલું ચેપ્ટર પૂરું થાય છે થેન્ક યુ